हेलो फ्रेंड्स, दिस इज विशाल फ्रॉम द अशोक कोचिंग सेंटर चंदोसी। स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक रहेगा साउंड ऑफ ए और साउंड ऑफ यू। देखो, साउंड ऑफ यू ए में हम जानेंगे कहाँ पर हमारा ए बनता है, आ बनता है, छोटा ए और बड़ा ए बनता है। और साउंड ऑफ यू में हम जानेंगे कहाँ पर ये यू बनता है, कहाँ पर ऊ बनता है और कहाँ पर अ बनता है। देखो, सबसे पहले हम जानते हैं कि कहाँ पर हमारा ये ए का उच्चारण अ, आ, ए और ए होता है। तो अगर पहला रूल हमारा आता है, अगर वर्ड्स ए से शुरू हो तो अगर हमारा वर्ड ए से शुरू होता है तो हमारा आता है वो आवाज़ साउंड निकालता है अ, ए और आ की। किसकी आवाज़ निकालता है? अ, ए और आ। जैसे एग्जांपल देखते हैं हम, एप्पल, इसे हम एप्पल नहीं बोलेंगे, ठीक है? क्या बोलेंगे इसे? एप्पल। इसे हम बोलेंगे आस्क, इसे हम बोलेंगे अमंग, नॉट अमंग, है ना? ये क्या हो गया? अमंग हो गया। और जैसे हम बोलते हैं अमेजन और ETC। सेकंड हमारा वर्ड दे रखा है, सेकंड रूल हमारा, अगर शब्द के वाक्य में आर हो तो क्यों? अगर ए के बाद आर हो तो क्या आता है हमारे? देखो, ए के बाद आर दिया है, जे के बाद आर दिया है, ए के बाद क्या दिया है? आर दिया है, ए के बाद यहाँ भी आर दिया है, ए के बाद यहाँ भी आर दिया है। अगर हमारा ए के बाद आर आता है तो हमारी आवाज़ निकालता है ये आ की। किसकी आवाज़ निकालता है ये? आ की। देखो, जैसे एग्जांपल हम इसे पढ़ेंगे बार, इसे पढ़ेंगे जार, इसे पढ़ेंगे वॉर और इसे पढ़ेंगे स्टार, ठीक है? और आदि जैसे बहुत सारे वर्ड हैं ऐसे, मैंने यहाँ पर आपको कुछ कुछ ले रखे हैं। देखो फ्रेंड्स, आपको ये सारे वर्ड्स की पहचान कैसे होगी? जब आप ज़्यादा से ज़्यादा बुक रीडिंग करेंगे, है ना? और कभी भी आप, ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं बुक रीडिंग करते समय मनी में पढ़ते हैं, तो मनी में न पढ़कर क्या पढ़ना है? बिल्कुल तेज तेज बोल बोल कर पढ़ना होता है, तभी हम इसका प्रोनाउंसिएशन सही कर पाएंगे। अगर हमारा अगला रूल आता है, दो व्यंजनों के बीच में ए हो, किसके बीच में हो? तो व्यंजन तो आप जानते ही हैं, वोवेल्स को छोड़कर जो हमारे वर्ड बचते हैं वो हमारे कहलाते हैं व्यंजन। देखो, वोवेल्स कौन कौन से होते हैं? वोवेल्स आपको पता ही होगा, ए, ई, आई, ओ और यू, ये हमारे होते हैं वोवेल्स। इन्हें छोड़कर, ठीक है, इन्हें छोड़कर दो व्यंजनों के बीच में ए हो तो आवाज़ निकालता है हमारी ए बड़े ए की आवाज़। इसे हिंदी में बोलते हैं बड़ा ए। जैसे एग्जांपल, बैट, रेट, कैप, चैट और ETC। देखो, जब इसे हिंदी में उच्चारण करेंगे इसका, तो हिंदी में लिखेंगे हम वेट, ऐसे इस टाइप से। यहाँ लिखेंगे रेट, इसे लिखेंगे कैप और इसे लिखेंगे चैट। समझ में आ गया? तो दो व्यंजनों के बीच में हमारा क्या हो? ए हो, तो आवाज़ किसकी निकालता है? वो बड़ा ए की। ध्यान रखेंगे। अगला हमारा रूल आता है, रूल नंबर 4 आता है, ए के बाद एक अक्षर छोड़कर ई हो। मतलब ए के बाद कोई अक्षर हो, उसके बाद में ई हो, तो हमारी आवाज़ निकालता है वो ए की, छोटे ए की, मतलब, ठीक है? जैसे गेट, देखो यहाँ पर ए है, यहाँ एक अक्षर छोड़ दिया, क्या आ गया? ई आ गया। यहाँ जी ए है, ए के बाद क्या है? एम, एक छोड़ दिया, फिर ई है। ऐसे यहाँ पर देखेंगे, देखो सब में है, और ETC वर्ड होंगे और हमारे। जैसे इसे पढ़ेंगे हम गेट, छोटे की मात्रा लगेगी इस पर, गेट। इसे पढ़ेंगे गेम, इसे पढ़ेंगे सेम और इसे पढ़ेंगे नेम, है ना? अब देखो, हमारे हो गए 4 रूल। हमारा अंत में आता है 5 रूल आता है। देखो, हमारा 5 रूल जो है, अगर अंत में AR, AL, AN हो तो अ आता है। अ कौन सा आता है? अ, ठीक है? देखो, ये स्पेलिंग जो हमारा रूल है 5 वाला, इसमें AR, AL और AN वाला, इसमें होता क्या है? ये हमारी बड़ी स्पेलिंग के अंदर फॉलो होता है। बड़ी स्पेलिंग जैसे एग्जांपल के मैंने 2-3 लिख रखे हैं, जैसे रेगुलर, मार्शल, इंडियन, अर्बन। देखो, अंत में AR है, इसमें A है, AL है, इसमें AN है, इसमें AN है। तो जब भी हमारी स्पेलिंग कोई बड़ी स्पेलिंग होती है, ठीक है, बड़े वर्ड होते हैं, तो हमारे होता है वो आ की आवाज़ निकालता है। ये तो हमारे हो गए सिर्फ 5 रूल। अब देखो स्टूडेंट्स, मैंने इसकी पीछे वाली वीडियो में बताया आपको कि हमारी जो इंग्लिश होती है वो कई सारे जगह से ली गई है।
तो है ना, और तो कई सारे विद्वान भी आए हैं इसमें। तो जब कई सारे विद्वान आए तो सभी विद्वानों ने अपनी अपनी भाषा अलग दी। तो प्रत्येक भाषा में क्या, प्रत्येक मतलब आदमी बात करते हैं, 10 लोग 10 तरह की बात आती हैं। तो इसमें कुछ एक्सेप्शन निकल के आए। एक्सेप्शन मीन्स अपवाद। तो अपवाद क्या है, जैसे डी के साथ में ए आया है, इसे देखते हैं हम। दो व्यंजनों के बीच में ए आया तो हमारा आवाज़ किसकी निकालता है, ए की। देखो यहाँ दो व्यंजन के बीच में ए है, यहाँ ही व्यंजन यहाँ ही व्यंजन है। देखो यहाँ ही व्यंजन यहाँ ही व्यंजन, यहाँ पर ए, यहाँ व्यंजन यहाँ व्यंजन, यहाँ पर हमारा ए। तो हमारा तीसरा रूल कह रहा है दो व्यंजनों के बीच में अगर ए आए तो हमारा होता है ए। लेकिन इस सेक्शन में क्या कह रहा है, डार्क लिखा हुआ है, तो हम इसे डार्क नहीं पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे इसे, डार्क। ऐसी है फास्ट, तो इसे फास्ट नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, फास्ट। ऐसी है शार्प, इसे क्या पढ़ेंगे, शेप नहीं पढ़ेंगे, इसे पढ़ेंगे शार्प। तो ये हमारे क्या है, इसके एक्सेप्शन है। और बहुत सारे वर्ड इसके एक्सेप्शन होंगे, लेकिन मैंने आपको समझाने के लिए केवल 3 या 4 वर्ड लिख रखे हैं। अब हमारा नेक्स्ट रूल आता है साउंड ऑफ यू। ठीक है, साउंड ऑफ यू में हमारा देखो यू, ओ और आ। देखो फ्रेंड्स, हमारा इसके भी हम पढ़ेंगे 5 रूल जो आपको 90 या 95% तक सही सिद्ध होंगे, है ना। तो हमारा देखो वर्ड, पहला रूल है हमारा, अगर वर्ड यू से शुरू हो तो यू हमारे क्या, यू या आ के आवाज़ निकालता है। किसके आवाज़ निकालता है, यू या आ के। अब देखो पहला हमारा अप यू से शुरू है, ये भी यू से शुरू है, सारे वर्ड यू से शुरू है। लेकिन हमारा पहला सवाल ये उठता है कि कहाँ पर हमारा यू बनेगा, कहाँ पर हमारा वर्ड आ बनेगा। देखो आ कैसे बनेगा, कहाँ बनेगा, जब कोई भी वर्ड यू से शुरू होता है, ठीक है, और यू के तुरंत बाद में कोई भी कॉन्सोनेंट्स हो या फिर वोवेल हो, तो हमारा क्या होगा, वो बनेगा यू, सॉरी वो बनेगा हमारा आ। क्या बनेगा, आ। जैसे एग्जांपल देखते हैं हम, अप, ऐसा यूप नहीं पढ़ेंगे, गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारा, अप राइट है। सेकंड नंबर, थर्ड है हमारा अंकल, तो इसे हम अंकल पढ़ेंगे। ठीक है, नोट उंकल। थर्ड हमारा अंडर। ठीक है, अब देखो हमारी आवाज़ यू कहाँ की यू निकालता है, जब यू के बाद में एन हो। नोट कर लीजिए, जब यू के बाद में हमारा एन हो और एन के साथ आई हो तो हमारा निकालता है यू की आवाज़। जैसे एग्जांपल देखते हैं, देखो यू के साथ एन है, एन के साथ आई है, तो क्या बनेगा, यूनिट, है ना। है दो यूनिवर्सिटी, है ना। फिर एक वर्ड और हमारा यूनिवर्सल, UNIVERSAL, यूनिवर्सल। ठीक है, जहाँ भी हमारा यू होगा, यू के बाद में आई होगा, तो हमारा किसके बाद निकालेगा, यू के बाद निकालेगा। बात करेक्ट। हमारा सेकंड रूल आता है, वर्ड के अंत में URE हो तो योर या अर के बाद निकालता है। क्या हो, मेरे साथ रिपीट कीजिए एक बार 1 सेकेंड। अगर वर्ड के अंत में URE हो तो योर या अर की आवाज़ निकालता है। देखो कैसे निकालता है, ये स्पेलिंग हमारी SURE, NATURE, CURE, FUTURE, LECTURE और INSURE, PLEASURE। ठीक है, तो हमारा पहली स्पेलिंग में ये क्या लिखा हुआ है, श्योर, तो हम ये आवाज़ किस ऐसे लिखेंगे, श्योर हिंदी में। तो किसके वाले निकालना है, श्योर की। देखो URE दे रखा है, अंत में URE, अंत में URE दे रखा है। देखो भाई, अब बात आती है हमारी, अर कहाँ निकालता है, अर। अगर यू से पहले हमारा टी दे रखा हो, क्या दे रखा हो, यू से पहले हमारा टी दे रखा हो, तो हमारी आवाज़ निकालता है वो अर की। जैसे लाइक एज नेचर, नोट नटूरे। ठीक है, तो क्या नेचर है ना, बहुत से बच्चे पढ़ते हैं नटूरे पढ़ते हैं, है ना, तो नटूरे नहीं है, ये क्या है हमारा, नेचर है। ऐसे ही हमारा क्या है, फटूरे नहीं है, ये फ्यूचर है। क्या है, फ्यूचर, फ्यूचर। तो बात किससे निकालना है, अर के। ये केयर, ये क्या, लेक्चर, ये इंश्योर और ये प्लीजर। अब बातें क्लियर हो गई। जैसा और एक आध बार हो तो आप बता देना, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं। अगला हमारा रूल आता है, यू के बाद एक शब्द छोड़कर ई हो तो। क्या है, यू के बाद एक शब्द छोड़कर, यू के बाद एक शब्द छोड़कर, यू के बाद एक शब्द छोड़कर, यू के बाद
यू के बाद एक शब्द छोड़कर, यू के बाद एक शब्द छोड़कर, यू के बाद एक शब्द छोड़कर ई हो, सब में ई है, तो हमारा क्या आता है, हमारी आवाज़ निकालता है ये ऊ की। किसकी आवाज़ निकालता है? ऊ की। देखो जैसे हम पढ़ेंगे इसे म्यूट, इसे पढ़ेंगे म्यूट, इसे क्या पढ़ेंगे क्यूब, इसे क्या पढ़ेंगे यूज़, ठीक है, यू या फिर ऐसे लिख सकते हैं हम, ठीक है, यू। इसे पढ़ेंगे ट्यूब, इसे पढ़ेंगे सल्यूट। बात क्लियर हो गई? तो किसके आवाज़ निकालता है? ऊ की, और मात्रा छोटू की लगती है। बात क्लियर हो गई? अब दोस्तों हमारा रूल आता है नेक्स्ट साइलेंट यू। यू हमारा साइलेंट कम होता है, देखो 100 नहीं 90%। अगर यू के पहले या यू के बाद में हमारा बोविल दिया हो, क्या दिया हो? कोई भी बोविल दिया हो, बोविल को बोलते हैं स्वर। अगर हमारा कोई भी बोविल दिया हो तो हमारा यू वहाँ पर होता है साइलेंट। लाइक एज टेंगो, ये टेंगो ही नहीं है, क्या है हमारा? टंग। टंग मीन्स होती है जवान। अब देखो ये वर्ड है बिस्किट्स, यहाँ 90% स्टूडेंट्स गलती करते हैं बोलने में, शायद आप लोगों ने की हो, एक आध दफ़ा मैंने भी की है जब मेरी नॉलेज नहीं थी, तो हम भी सब लोग बोलते हैं बिस्कुट्स, बोलते हैं बिस्कुट, तो ये बिस्कुट नहीं होता, हमारा क्या होता है? बिस्किट्स। अगला हमारा क्या एग्जाम्पल है? इसे है गैस, ये क्या? गैस। ये क्या? गेस्ट। ये कलर देखो, यू से पहले बोविल है या फिर यू के बाद में बोविल है? यू से देखो पहले बोविल दे रखा है, सॉरी यू के बाद बोविल दे रखा है, यहाँ देखो यू के बाद बोविल दे रखा है, यहाँ देखो यू के बाद बोविल दे रखा है। मैंने आपको ये बताया था कि यू से पहले या यू के बाद में कोई भी बोविल दिया हो तो यू हमारा वहाँ पर क्या होता है? साइलेंट होता है। जैसे एक एग्जांपल लिख लेते हैं, आर एच ओ यू आर। देखो ओ यू से पहले क्या आ गया? बोविल आ गया। तो बात क्लियर हो गई, जहाँ भी यू से पहले हमारा कोई भी बोविल दिया हो या यू के बाद में कोई बोविल दिया हो तो यू हमारा वहाँ पर होता है साइलेंट। अब हमारा आता है यू का उच्चारण ऊ और आ कब बनता है? क्या? ऊ और आ। देखो FULL क्या पढ़ेंगे? फुल। स्टूडेंट ये स्पेलिंग जो है आपको बार बार जब बुक रीडिंग करेंगे, बार बार प्रैक्टिस करेंगे, तभी आपको ज़्यादा आएगी, ठीक है। स्पेलिंग प्रोनाउंसिएशन करना आपको कब सही होगा? जब आप ज़्यादा से ज़्यादा बुक प्रैक्टिस करेंगे, बुक रीडिंग करेंगे। FULL फुल, RULL रन, ठीक है। सॉरी वो आ लग गया गलती से, यहाँ पर आ क्या है? आ, छोटा ओ और छोटा आ। तो फुल, रन, टर्न, पुल, मच, बल्ब, और हमारा क्या है? शट और इसिट, ETC का मीन्स होता है एक्सेट्रा। दोस्तों आज की वीडियो में बस अपना इतना ही। तो फ्रेंड्स आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना न भूलें, और अंत में आपको मेरी वीडियो कैसी लगी वो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।